सो गाइस, आज मैं सुबह बैठा था, इंस्टाग्राम देख रहा था, तो मैंने नजर पड़ी वीडियो की तरफ। तो मैंने सोचा देखते हैं वीडियो। टिकटॉक पे भी टिकटॉक था जब आधा घंटा टाइम पास कर लेते थे, अभी इंस्टाग्राम पे वीडियो देखने लग गया। तो कुछ ऐसे वीडियो आए जो आप देख के तो हंसोगे, और मैं तो उधर ही पागल हो गया था। तो देखते हैं इस वीडियो के बारे में, वीडियो को देखते हैं और मजे लेते। लगाओ इंट्रो, लगाओ इंट्रो। देखते हैं फर्स्ट वीडियो कैसा होता है। तो फर्स्ट वीडियो की शुरुआत अच्छी होनी चाहिए, तो जबरदस्ती होगा। लगाओ लगाओ वीडियो लगाओ। आजा डूब जाऊं तेरी आंखों के वो सन में स्लो मो। मतलब कि साउथ मूवी के गुंडे जैसी एक्टिंग कर रहा था, ऊपर फेंक रहा जैसे कि अपने आप हाथ में आएगा। वाह, जबरदस्त, मजा आ गई। वाह, मस्त। मतलब कि क्या बोले, क्या ही बोले। वो बेचारा नीचे खड़ा हुआ इंसान वो सोच में पड़ गया होगा कि क्या हो गया मेरे साथ, ऊपर से कौन गिरा। क्या बोल सकते हैं इस वीडियो के बारे में। इसीलिए बोलता हूँ खाना थोड़ा कम खाओ भाई, क्योंकि मतलब कि ऑफिस में इतने लोग बैठे हैं मस्त। वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल। तो बस आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं अगले वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दो। तो बाय बाय।